हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल शाइन एक्सपेरिमेंट। तो फ्रेंड, आज की वीडियो आपके लिए बहुत खास होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको जो सेवर होता है वो उसको रिपेयर करके दिखाऊंगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने वाली वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब अभी तक आप नहीं करें तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए वीडियो को स्टार्ट। तो फ्रेंड, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, आपको के घर में जो भी बल्ब होता है, ये फ्यूज़ होता है, तो आप इसको जैसे आप इसको फेंक देते हैं या कहीं किसी को भी दे देते हैं या रिपेयर करवा लेते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इसको रिपेयर करके दिखाऊंगा कैसे आप इसको सिंपल तरीके से रिपेयर कर सकते हैं। और चलिए इसको रिपेयर करते हैं और बहुत आसान तरीका इसको रिपेयर करना है। उसके लिए आपको सबसे पहले इसका कैप है, इसको खोल लेना है। इस तरीके से खुल जाता है। मैंने इसको पहले भी एक दफ़ा रिपेयर कराया हुआ है, तो फिर से ये फ्यूज़ हो गया है। तो चलिए इसका मैं आपको बताता हूँ कैसे सही होता है। तो फ्रेंड, उसके लिए आपको एक कोई भी स्टैंड चाहिए। अगर आपके पास ये नहीं तो आप कोई दूसरा स्टैंड से कर लें। देख सकते हैं मैंने स्टैंड में इसको लगा दिया है। फिर उसके बाद आप देख सकते हैं ये जो इसमें सारी जो लाइट्स हैं, इस पर मैं आपको मार्क लगा के दिखा देता हूँ। एक ये वाली लाइट से, ये देख सकते हैं जिस पे मैंने टिक लगाया, ये वाली लाइट से जो फ्यूज़ हो गई है हमारी। और ये वाली लाइट है, इसमें 2 से 3 लाइट फ्यूज़ होती हैं, तो उसको हमें शॉर्ट करना पड़ता है। तो इसमें बस ये 3 लाइट हैं। और भी देख लेते हैं इसको, देख सकते हैं। और भी आप देख सकते हैं इसमें कोई लाइट और फ्यूज़ नहीं है, देख सकते हैं। चलिए इसको हम शॉर्ट कैसे करेंगे मैं आपको उसका तरीका बताता हूँ। तो उसके लिए आपको एक ये पेचकस चाहिए होगा। आप देख सकते हैं ये जो लाइट्स है, इसके ऊपर आपको ऐसे लाइट निकाल लेनी है। जैसे ये वाली लाइट निकली है, आप देख सकते हैं ये वाली लाइट निकाल ली है मैंने। तो फ्रेंड, ये वाली लाइट बहुत हार्ड है, देखें ये निकल गई। ये तीन लाइट मैंने जिस पर टिक लगाया था वाली शॉर्ट कर मैंने अभी इसको क्या